मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सपोर्ट सर्विस। तो आज हमारे पास में एक हीरो की स्प्लेंडर बाइक है। इस बाइक के अंदर हैंडल साउंड कर रहा है और वाइब्रेट भी हो रही है बाइक। तो इसका आज मैं कौन सेट चेंज करने जा रहा हूँ। बाइक खड्डे में गिरती है तो पूरा हैंडल में आवाज़ आता है। तो इसका दोनों बेरिंग चेंज करना है, एक ऊपर का और एक नीचे का। वीडियो को पूरा देखें क्योंकि मैं इसको खोलने और फिटिंग करने की पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले टायर खोलना पड़ेगा। टायर के बाद मैं स्टिंग को ऊपर निकाल ले, मैं पूरा खोल के अलग करूँगा क्योंकि आधा फिटिंग रहने पे थोड़ी फिटिंग करने में दिक्कत रहेगी, इसलिए मैं पूरा खोल के अलग कर देता हूँ। तो मैंने पूरा खोल के अलग कर दिया है क्योंकि ज़्यादा टाइम लोगे तो इसके अंदर खोलने में ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि अपन हेडलाइट का बल्ब चेंज कर दे वैसा ही है। वायरिंग तो मैंने वायरिंग वगैरह पूरा खोल सोकर होकर सब अलग कर दिया है। तब इसके अंदर क्या है, ये पूरी तरह से हैंडल इधर उधर घूम भी नहीं रहा है और मिट्टी में चलाने से तकलीफ हो रही है। बाइक हैंडल टाइट कट रहा है। तो इसका कॉन्सेप्ट पूरा ख़राब है। चलती है जब खड्डे में गिरती है तो आवाज़ भी करती है। और तो इसको खोलने के लिए इसके ऊपर एक 32 नंबर का नट है, या सॉरी 30 नंबर का, उसको खोल दे और उसके बाद में ये शॉकर प्लेट को बाहर निकाल दे। ऊपर की शॉकर प्लेट के नीचे एक नट रहता है जो कि कॉन्सेट के ऊपर फिटिंग होता है। इसको खोलना है। तो इस नट को खोल के अलग कर दे और ये कैंची है जो बाहर आ जाएगी। तो इसके ऊपर थोड़ा बहुत जाम लग रहा है नट, ऊपर पहले मैं ऑयल कर देता हूँ और इसके बाद मैं खोलता हूँ। तो मैंने वो नट को खोल दिया तो भी ये बाहर नहीं आ रहा है क्योंकि इसके अंदर पानी जा जा के पूरा एकदम कॉन्सेप्ट ख़राब हो गया, पूरा जंग लग के। तो इसको मैं थोड़ी बहुत चोट मार के निकाल देता हूँ बाहर। इसके क्या है, सर में पूरा जंग हो गया है, ग्रीस व्रीस का तो कोई पता भी नहीं है। तो मैंने इसका कैंची बाहर निकाल दिया और नीचे का कटोरी देखा तो ये इस कटोरी के अंदर वो धार मंड गई है पूरी, और ये छरे ये भी छोटे हो गए कट कट के। तो इसके अंदर देखो खड्डा पड़ गया क्योंकि ये पानी जाने के बाद में ग्रीस था नहीं इसके अंदर और बहुत पुराना था। ये देखो लट्टी जम गई इसके। तो इसको निकाल देते हैं बाहर। ये ज़्यादा टाइम से वाइब्रेट कर रहा था इसलिए इसके अंदर खांच हो गई है। और ऊपर का तो इतना ख़राब नहीं हुआ, कम ही है, परंतु ये भी इसके साथ में आएगा ये चेंज। इसके अंदर देखो एक खांचर लगी हुई है। तो इसको मैं निकाल देता हूँ बाहर। इसको निकालने के लिए एक स्क्रू ड्राइवर ले ले मजबूत, नहीं तो मैं एक लोहे की राड को यूज़ कर रहा हूँ। इस राड को ऊपर लगा दे थोड़ा बहुत साइड में और घुमा के थोड़ा चोट मारने से ये निकल जाएगा। एक साइड में लगाए, एक बार इधर चोट मारे, एक बार दूसरी तरफ। पहले नीचे का निकाल दे। नीचे का निकालने में थोड़ी तकलीफ होती है। ये निकल गया है। तो ये देखो ये कटोरी पूरा टूट भी गया है क्योंकि ज़्यादा चल के पूरा वाइब्रेट कर रही थी बाइक, इसलिए इसका कटोरी देखो एक साइड से टूट भी गया है। और देखो नीचे का भी ये छोटी जो कैंची के अंदर कटोरी फिक्स होती है वो भी कट गई है पूरी। तो इसको निकाल लेते बाहर। इसको निकालने से पहले एक चैनी की मदद से निकल जाएगा। इससे पहले एक नीचे ज़मीन पे रखते हो तो ये नट पहले लगा ले क्योंकि इसकी चूड़ी ख़राब हो सकती है। तो इसको नीचे पे रख के और 2-3 चैनी की चोट मारने से निकल जाएगा। तो मैं कौन सेट यूज़ कर रहा हूँ, हीरो का जेन्युइन ओल्ड मॉडल स्प्लेंडर प्लस का, क्योंकि न्यू मॉडल सीडी ले उसका इसके अंदर लगता नहीं। उसकी ये कटोरी है वो थोड़ी बड़ी आती है। तो इसके अंदर आता है 2 बड़े कोन जो चेसिस के अंदर फिटिंग होते हैं और 2 छोटी कटोरी जो टी के अंदर एक नीचे फिटिंग होती है एक ऊपर। और इसके
छोटी छोटी गोली, ये गोली क्या प्लास्टिक के कवर के साथ नहीं आती। CD डिलक्स का कॉन्सेप्ट और सुपर स्प्लेंडर का था, उसके साथ में प्लास्टिक की कटोरी के साथ आती है, इसकी अलग अलग आती है। तो इसके अंदर थोड़ा फिटिंग करने में तकलीफ रहती है। तो इसके अंदर मैं पहले का ये खोल देता हूँ और इसको पहले कटोरी को फिटिंग करने के लिए वो कटोरी निकाल के देख ले इसके अंदर क्या है। कटोरी का जो बीच का भाग है ना, वो बड़े वाला इस कैंची के अंदर लगेगा, छोटा वाला ऊपर रहेगा और बड़े वाला इस नीचे की तरफ लगेगा कैंची के। तो इसको देख ले और जहाँ पे गोली लगती है ये चिकने वाला हिस्सा है उसको ऊपर रखे और दूसरा नीचे बैठा दो। इसको नीचे रख के एक प्लास्टिक का हथौड़ा से मारे, ये फिटिंग हो जाएगा। लोहे का हथौड़ा यूज़ ना करें, स्क्रैच होएगा तो बाइक कटने में थोड़ी प्रॉब्लम करेगी और कटेगी भी तो थोड़ी टाइट स्टिंग होगी। तो इसके 2-3 चारों तरफ घुमा के मारे, एक साइड से मारने से क्या ये टेढ़ा फिटिंग हो जाएगा, तो कभी क्या है कटोरी टूट भी सकती है। तो इसको फिटिंग कर देता है और इसके बाद में ऊपर की एक कौन है वो फिटिंग करता है चेसिस के अंदर। तो ऊपर का कटोरी कर देता है पहले फिटिंग, ऊपर का कटोरी रख के थोड़ा बहुत थोड़े से चोट मार के फिटिंग कर दे और इसको चारों तरफ से एकदम बरोबर फिटिंग करे, नहीं तो क्या टेढ़ा होगा तो स्टिंग टाइट रहेगी और एक साइड में हल्की हो जाएगी और एक साइड में भारी हो जाएगी। तो इसको पूरा बरोबर फिटिंग करे। तो इसको हो गया फिटिंग। अब करते हैं नीचे का फिटिंग। तो नीचे का थोड़ा बहुत इसके बरोबर लेवल तक थोड़े से मार के बरोबर कर दे और इसके बाद में 30 नंबर का गोटी ले गए स्पैनर का और उस पर 2-3 थोड़ा मारा, ये फिटिंग होगा। तो मैंने ये फिटिंग कर दिया। ऊपर का फिटिंग किया जैसे ही नीचे का करना है और इसके अंदर भी चेक कर ले बरोबर होना चाहिए, नहीं तो क्या स्टिंग एक साइड में हल्का हो जाएगा। तो वो फिटिंग कर दिया कौन मैंने। अब इसके ऊपर ग्रीस लगा देते पहले, क्योंकि ग्रीस नहीं लगाए तो हम इसके अंदर ये सारे गोली आती है वो फिटिंग नहीं होगी। प्लास्टिक का कवर हो जाता तो वो फिटिंग हो जाती है, तो वो क्या कवर के अंदर फिक्स रह जाती है। तो इसका पहले ग्रीस लगा देते, फिर ग्रीस लगाने के बाद में एक एक गोली को इसके ऊपर लगाना पड़ेगा। आधा इस नीचे की कटोरी पे आ जाएगा और आधा ऊपर की। तो मैं इस छोटी छोटी गोली को एक एक करके फिटिंग कर देता हूँ। इसका थोड़ा कॉन्सेप्ट फिटिंग करना टेढ़ा है, इससे CD डिलक्स सुपर स्प्लेंडर का कॉन्सेप्ट फिटिंग करना आसान है। उसका क्या ग्रीस लगाया और फिर उसके ऊपर वो प्लास्टिक जाली को फिटिंग किया और कैंची को लगा देना, वैसे इतना ही है वह। तो मैं इस छोटी छोटी गोली को सभी को फिटिंग करता हूँ और फिटिंग करके इसके ऊपर फिर एक बार ग्रीस लगा देते हैं। तो मैंने इसके ऊपर पूरे में ग्रीस लगा दिया है। अब ऊपर के भी कटोरी के अंदर छोटी गोली भर के और ग्रीस फिटिंग कर दिया। तो अब तैयार हो गया। तो अब इसको मैं लगा के फिटिंग कर देता हूँ और इसके ऊपर भी ग्रीस लगा के अंदर टाइट कर देता हूँ। तो मैंने ये पूरा कैंची फिटिंग कर दिया है एकदम अच्छी तरह से, राइट और लेफ्ट दोनों अच्छी तरह से टर्न हो रहा है। पहले क्या है राइट साइड में थोड़ा टाइट था और लेफ्ट साइड के अंदर लूज़ था, अब एकदम अच्छी तरह से काम कर रहा है।